अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैर आफियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे तमाम बर्ड्स, जावा, लव बर्ड्स की तमाम म्यूटेशंस और डव और बजरीज फिंचेस के रेट हम आज की जो है वीडियो में आपको अपडेट करेंगे, जिसके अंदर पट्ठों के रेट भी और बड़ों के रेट भी मैं आपको अपडेट करूंगा। इसलिए वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा ताकि आपको जो है रेट के बारे में अपडेट मिल सके कि पट्ठों के रेट क्या चल रहे हैं और बड़ों के रेट क्या चल रहे हैं। ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, लेकिन बर्ड्स के रेट अभी भी उस तरह स्टेबल नहीं हुए जिस तरह होने चाहिए थे, ठीक है। तो बर्ड्स के रेट कम हैं तो आपको अपडेट करना मकसद है, लेकिन ये है कि ये उन दोस्तों के लिए गोल्डन टाइम है जो न्यू फैंसियर हैं, जो कम इन्वेस्टमेंट से काम शुरू करना चाहते हैं। अभी बर्ड्स के रेट डाउन हैं, अगर वो अभी परचेजिंग करते हैं तो उसके अंदर उन्हें जो है कम रेट के अंदर बहुत अच्छे बर्ड्स मिल सकते हैं, ठीक है। तो वो अपना सेटअप आसानी से चला सकते हैं और आगे चल के जब बर्ड्स के रेट ज़्यादा होंगे तो अगली वीडियो में भी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह जो है आप बर्ड से कमा सकते हैं, बर्ड्स के रेट कब ज़्यादा होंगे और जो है बर्ड से कमाने का असल तरीका क्या है। अक्सर लोग परेशान हो जाते हैं कि बर्ड्स के रेट डाउन हो गए, हमें नुकसान हो गया, लेकिन अगर उनको तरीक़ेकार आता हो बर्ड से कमाने का तो वो कभी भी नुकसान नहीं उठाते, उनको हर हाल में फ़ायदा होता है अगर उनके बर्ड्स ब्रीड करते हैं। तो चलें टाइम वेस्ट नहीं करते, शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बजरी की बात करते हैं। बजरी का जो पट्ठों का रेट है ना वो तकरीबन 400 से 450 रुपये और जो बड़ा है वो तकरीबन 700 से 800 रुपये का पेयर मार्केट में फ़रोख्त हो रहा है। फिंचेस की बात की जाए तो 250 से 300 रुपये का पेयर, और डव की बात की जाए तो वो भी इसी तरह 250 से 300 रुपये का पेयर मार्केट में फ़रोख्त हो रहा है। कॉमन डव की मैं बात कर रहा हूँ। उसके बाद हम जो है लवर्स की बात करते हैं, उसके बाद हम जावा की बात करेंगे, उसके बाद डव की बात करेंगे। सबसे पहले हम फिशर से शुरू करते हैं। फिशर के जो पट्ठों का रेट चल रहा है वो 1200 और बड़ों का रेट जो चल रहा है वो 1700 रुपये। ब्लू पसनाटा का जो पट्ठों का पेयर चल रहा है वो 1700 रुपये और जो बड़ों का पेयर चल रहा है वो 2600 रुपये। कॉमन लुटीनो का जो पट्ठों का पेयर चल रहा है वो 1800 से 2000 रुपये और जो बड़ों का पेयर चल रहा है वो 2500 से 2800 रुपये ये मार्केट में रेट चल रहा है। लुटीनो पसनाटा ब्लैक आइज जो होता है उसका पट्ठों का पेयर जो है वो 2000 रुपये का और बड़ों का पेयर 2700 से 2800 रुपये का। लुटीनो पसनाटा रेड आइज का जो पेयर है पट्ठों का वो तकरीबन 3000 रुपये और जो बड़ों का पेयर है वो 5000 रुपये का। अल्बाइनो ब्लैक आइज इसके रेट बहुत ज़्यादा डाउन हो चुके हैं, इसने अपनी एक पीक पकड़ी थी, काफ़ी इसके रेट अच्छे हो गए थे, लेकिन अब ये दोबारा अपनी एक्चुअल प्राइस पे आ चुका है। अल्बाइनो ब्लैक आइज का जो पट्ठों का पेयर है वो तकरीबन 2500 से 3000 रुपये में मार्केट में फ़रोख्त हो रहा है और इसका जो बड़ों का पेयर है वो 3000 से 4000 रुपये का मार्केट में फ़रोख्त हो रहा है। अल्बाइनो रेड आइज इसकी भी मार्केट में बहुत वावा थी और इसके रेट भी काफ़ी ज़्यादा आसमानों से बातें कर रहे थे, लेकिन अब जो इसके प्राइस हैं वो ज़मीन पे आ चुके हैं, अपनी एक्चुअल प्राइस पे आ चुके हैं। जो दोस्त अल्बाइनो रेड आइज के शौकीन थे, उसको पाल के अपना शौक़ पूरा करना चाहते थे, ये उनके लिए बेस्ट टाइम है, वो अभी परचेजिंग कर लें। अल्बाइनो रेड आइज बहुत सारी म्यूटेशंस के अंदर इस्तेमाल होता है, अगर वो अपना शौक़ भी पूरा करना चाहते हैं और म्यूटेशंस के ऊपर काम करना चाहते हैं तो अल्बाइनो रेड आइज बहुत काम की चीज़ है। तो अगर वो अल्बाइनो रेड आइज अभी ख़रीदते हैं तो उनको बहुत मुनासिब कीमत में अच्छा बर्ड्स मिल जाएगा। इसके पट्ठों का पेयर जो है वो 5000 से 6000 रुपये में आपको मिल जाएगा और इसके जो बड़ों का पेयर है तकरीबन 7000 से 10000 रुपये में आपको मिल जाएगा। उसके अंदर एज, बर्ड्स की क्वालिटी वगैरह जो है मैटर करती हैं। पारब्लू जो पट्ठों का पेयर है वो 7000 रुपये का और इसका जो बड़ों का पेयर है वो तकरीबन 12000 रुपये का। पारब्लू अपलाइन का जो पट्ठों का पेयर है वो 9000 रुपये का और इसका जो बड़ों का पेयर है वो तकरीबन 12000 रुपये का। पारब्लू अपलाइन का जो पट्ठों का पेयर है वो 9000 से 12000 रुपये और इसका जो बड़ों का पेयर है वो 14000 से 16000 रुपये में आपको मार्केट से मिल रहा है। ग्रीन अपलाइन 6000 से 8000 और बड़ों का पेयर तकरीबन 9000 से 10000 रुपये में आपको मिल जाएगा। डेकिनो की मैं पर पीस की मैं आपको कीमत बता रहा हूँ। डेकिनो का जो पर पीस का पट्ठा है वो 6000 रुपये का और जो बड़ा है वो 8000 रुपये का। इसी तरह क्रीमिनो का पर पीस की मैं आपको बता रहा हूँ, पेयर की कीमत मैं आपको नहीं बता रहा। पर पीस का पट्ठा जो है वो 7000 रुपये का और जो बड़ा है वो तकरीबन 9000 रुपये का, ठीक है। तो और उसके अलावा पेस्टल इनो का भी पर पीस के रेट में आपको बता रहा हूँ। इसका जो पट्ठों का पीस है एक पीस वो 5000 का और जो बड़ा है वो 8000 रुपये का। रोजी कोली पट्ठों का पेयर
जो है वो 1000 रुपये का, और बड़ों का पेयर जो है 1200 का। ब्लू फिशरी का पट्ठों का पेयर 1200 का, और जो बड़ा है वो 2000 रुपये का। ब्लू फिशरी स्प्लिटिनो 2000 रुपये का पट्ठों का पेयर, और बड़ा जो है 2500 रुपये का। वायलेट फिशरी का पट्ठों का पेयर 1400, और बड़ा जो है वो 2200 रुपये है। ब्लू मास्केट येलो चेस्ट पट्ठों का पेयर जो है 3000, और बड़ा जो है वो 4000। ब्लू पसनाटा पट्ठों का पेयर 1400, और बड़ा जो है 1800। कोबाल्ट पसनाटा पट्ठा 1300, बड़ा 2000। ब्लैक मूव पट्ठा 1800, बड़ा 2500। ये हो गए लव बर्ड्स। अब हम बात करते हैं जावा की। तो जो गिरे जावा है, गिरे जावा का जो पट्ठों का पेयर है वो 1000 से 1200, और जो बड़ों का पेयर है वो तकरीबन 2000 से 2500 रुपये में। वाइट जावा का पट्ठों का पेयर 1800 से 2000, और बड़े का 3500 से 4000। सिल्वर जावा भी सेम रेट है, 1800 से 2000 पट्ठा, 3500 से 4000 बड़ा। फोन जावा का पट्ठों का पेयर तकरीबन जो है 8000 से 10,000 रुपये का, और बड़ों का पेयर जो है वो 14,000 से 18,000 रुपये में आपको मिल रहा है। पाइट जावा के पट्ठों का पेयर 1400, बड़ा जो है 2800। ओपल जावा पट्ठों का पेयर 6 से 7,000, बड़ा 12,000। अल्बाइनो जावा जो वाइट जावा की तरह होता है, आइस रेड होती हैं, उसका भी पट्ठों का पेयर 6 से 7,000 रुपये पट्ठा, और 12,000 रुपये बड़ा। उसके बाद हम जो है रेड पाइट डव की बात करें तो रेड पाइट डव के पट्ठों का पेयर जो है वो 5000, और बड़ा 10,000। डायमंड पाइट डव के पट्ठों का पेयर 2500, और बड़ा 3500। तो ये तमाम जो है बर्ड्स के प्राइस अपडेट थे जो आज की वीडियो में मैंने आपको प्राइस से अपडेट किया है। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाजमी से वीडियो को लाइक करके कमेंट्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा, और चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा, और बेल आइकन को ऑन कीजिएगा ताकि मेरी तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो चलें, अपना और अपने बर्ड्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, और अपना भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।